है दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे फिर से एक और नए ब्लॉग में। तो कैसे आप लोग, उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छा हूँ एंड वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। तो दोस्तों, आज की जो अपडेट है बहुत इंटरेस्टिंग और बहुत मज़ेदार होने वाली है। इससे पहले वीडियो को यहाँ तक देख रहे हैं तो वीडियो को कर देना लाइक और चैनल को भी कर लेना सब्सक्राइब, ताकि ऐसे ही नई नई वीडियोस अपडेट आपको मिलती रहे। करते शुरू। तो गाइस, अपडेट है एक अभी फ़िलहाल में एक भाई है जिनका नाम है उज्जवल कीला, जो कि इंस्टाग्राम पे उनकी वीडियो बहुत वायरल हो रही है। जो कि वीडियो है कि जो सिद्धू भाई का जो गाना है उनकी सेम टू सेम सिद्धू भाई की जो आवाज़ है, एकदम आपको ऐसा लगेगा सुन के कि शायद सिद्धू भाई की आवाज़ ही फील होगी आपको। क्योंकि मैं भी कई बार ही कन्फ्यूज हो गया सुन के। मैंने मतलब काफ़ी बार वो वीडियो सुनी, उनकी भाई की आवाज़ सुनी, तो मैं भी काफ़ी बहुत कंफ्यूज हो गया कि सिद्धू भाई की एकदम रियल वॉइस जो थी, एकदम वही रियल वाइब आ रही है सिद्धू भाई की आवाज़ जैसी एकदम। तो आप लोग वीडियो में देख लो। आओ कदे कदे लगे सिद्धू मूसेवालिया, जट थले लाया दुनिया ए सारी ने। धौलिया ने वाल साडे चिट्टे करते, टूहे कुप्पे करते कबीलदारी ने। कर्मा च बस साडे डांगा लिखिया, कर्मा च बस साडे डांगा लिखिया। जाफे लाउणा लिखी आया रोस तरना, ਲੱਭ ਕੇ ਕੋਈ ਨੌਕਰੀ ਤੂੰ ਸਾਬ ਬਣ ਜਾ। ਪਿੰਡ ਬੜਾ ਔਖਾ ਮਿੱਟੀ ਨਾਲ ਮਰਨਾ, ਠੰਡ ਵਿੱਚ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਧੁੰਦੇ ਮਰੀਏ। ਗਰਮੀ ਚ ਪੈਂਦਾ ਧੁੱਪ ਨਾਲ ਸੜਨਾ ਹੋ। ਹਰ ਸਾਹ ਦੇ ਨਾਲ ਚੰਨਾ ਤੇਰੀ ਸੁੱਖ ਮੰਗਦੀ, ਹਰ ਵੇਲੇ ਤੇਰਾ ਅੱਖਾਂ ਸਾਵੇ ਮੁਖ ਮੰਗਦੀ। इस दुनिया ते मेरी तू पहचान सोहणिया, मेरी जिंदगी दा तू है अरमान सोहणिया। गल जान दी ना कर लेके जान सोहणिया। तो जी सर, जैसा कि आपने वीडियो में देखा ही गई, तो आप लोगों को भी लगा कि सिद्धू भाई की एकदम सेम टू सेम सिद्धू भाई की जैसी आवाज़ है। जो कि सिद्धू भाई जिस वाइब में गाना गाते थे लाइव में, और वैसे भी अपनी गाड़ी में कभी जाते थे वैसे तो लाइव चलते थे इंस्टाग्राम पे, तो मैं सेम टू सेम आप लोगों को वही आवाज़ लगी होगी। मैं भी कई बार कंफ्यूज हो गया। तो ये जो भाई है ये इंस्टाग्राम पे और फेसबुक पे भी बहुत वायरल हो रहे हैं, और आई होप भाई को सपोर्ट करे, ताकि भाई अपने आने वाले टाइम में अपना फ्यूचर बना सके भाई। और भाई की जो आवाज़ है एकदम सिद्धू भाई से मैच करती है, थोड़ी बहुत मैच करती है, लेकिन फिर भी कंफ्यूज हो जाओगे आप सुन के आवाज़ को, ताकि सिद्धू भाई की जैसी आवाज़ शायद। बाकी अपडेट आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट शेयर करना, और चैनल को भी कर लेना सब्सक्राइब, ताकि ऐसे नए नए वीडियोस ब्लॉग्स आपको देखने के लिए मिलते रहें। एंड थैंक यू सो मच। वीडियो करते हैं यहीं पे एंड, मिलते हैं फिर नई वीडियो में। बाय बाय।